बसमिन असल माई यूट्यूब फैमिली कैसे हैं आप सब लोग उम्मीद करती हूँ सब ठीक ठाक होंगे गुड मॉर्निंग वेरी गुड मॉर्निंग जी अभी बन रहा है नाश्ता सब ने जाना था मैंने जल्दी जल्दी सुबह उठ के मैंने कहा चले जा पहले जो ना कुछ बर्तन पड़े हुए थे क्योंकि रात को जितने भी बर्तन धो के सोलो ना तो कहते हैं ना रात को पता नहीं कौन सा जिन होता है जो आता है और ढेर सारे बर्तन करके चला जाता है तो मैंने वो बर्तन वॉश किए थे उसके बाद जी मैं अपने नाश्ता बनाना शुरू हो गई थी तो आज का जो हमारा टॉपिक है बड़ा ही ज़बरदस्त है बात हम करेंगे कि मैं किस तरह अपने घर के जो है ना वो खाने पीने को और अपने राशन को और अपने मेन्यू को मैनेज करती हूँ इसलिए कि आपको पता है कि जो सफ़ेद पुरुष लोग होते हैं ना उनके लिए बड़ा मुश्किल हो जाता है घर में रोज़ रोज़ कोई नई डिश बनाना या करना तो उसको वो बड़े तरीके से साथ जो है ना मैनेज करता है और अपने बच्चों की खाहश भी ज़ाहिर पूरी करनी होती है तो उस हिसाब से जो है ना वो होता है तो मेरा क्या होता है कि मैं ना अपनी कोई भी चीज़ ना वजाय नहीं करती हूँ जैसे कोई चीज़ खाल बच गया है तो उसको भी मैं बचा कर फिर जब मैं रख लेती हूँ क्योंकि कहीं नेक्स्ट टाइम ना किसी चीज़ में यूज़ हो जाता है अब भी सुबह मैं नाश्ता बना रही थी तो मेरे बेटे ने शोर मचाना शुरू कर दिया छोटे ने अहमद साहब ने कभी मैंने तो आज पैनकेक ही लेके जाना है उसके अलावा मैंने कुछ नहीं लेके जाना फिर मैं नाश्ता भी नहीं करूँगा छोटे बच्चे हैं यार उनको किस तरह समझाया जाए तो ज़ाहिर उनके लिए भी कुछ ना कुछ करना पड़ता है ये देखे ढेर सारे बर्तन धो के रखे हुए और उसके साथ ही मैंने कहा जी नाश्ता बन दिया फिर मैंने सोचा अच्छा मैं क्या करूँ तो मेरे जहन ने काम किया कि चले जी आज हम आटे के पैनकेक बना के दे देते हैं तो मैंने इसके अंदर दूध डाल दिया चीनी डाल दी मैंने और एक अंडा डाल दिया और इसको मैंने अच्छी तरह से मिक्स कर लिया अच्छा वो उठा है ना तो जब वो मेरे पास आया ना तो मैंने पैनकेक बनाया हुआ तो इतना खुश था माशाल्लाह कि मैं कहती हूँ उसके चेहरे की खुशी देखने वाली थी तो जर ये छोटी छोटी सी चीज़ें होती हैं जो कि हम गरीब लोग ही समझ सकते हैं इसलिए कि जब हमारे हमको इस तरह की चीज़ करके अपने बच्चों को देते जो वन के चेहरे पर एक्साइटमेंट होती है ना वो मेरे ख्याल में उनके चेहरे पर नहीं होती जिनको ऑलरेडी हर चीज़ प्रोवाइड होती है उनके नखरे होते हैं कि यार मामा यही दे दिया आज फिर आपने यही कर दिया तो जो हम जैसे गरीब लोग होते हैं ना उनके जो बच्चे हैं ना उनके लिए ये सारी चीज़ें बहुत मैटर करती हैं तो मैंने फिर इसके अंदर आटा गूंदने लगी थी आ, तो मैंने कहा कि चलो जी जल्दी से पहले आटा इसके अंदर ऐड करके ना तो मैं ये बना लेती हूँ पैनिक तो मैंने इसके अंदर आटा डाल दिया साथ साथ मैं थोड़ा थोड़ा डालती जा रही थी तो साथ मैं चेक करती जा रही थी कि कितना इसको चुनाव पता रखना मैंने या कितना थिक करना है तो मैं इसके साथ कर रही थी क्योंकि फिर लम्बस बन जाते हैं तो जब ये एग भी के साथ आप करते हो ना तो फिर लम्ब नहीं बनते हैं तो मैंने भी ये करके उसके अंदर एक चुटकी भी नहीं बल्कि उससे भी कम जो है ना इसके अंदर तो मैंने बेकिंग सोडा डाल दिया था <सकेथ> और इसको मैंने मटीरियल को बना के ना तो मैंने साइड पर रख दिया था मैं कह ये जरा थोड़ा सा इसको रेस्ट दे देती हूँ साइड पर पेड़ा गया फिर उसको जो है इसके पैनकेक बनाऊंगी तो इतने मजे के पैन बने थे बहुत ही सॉफ्ट ये देखे चेक करें बहुत पतला सा मैंने जो है ना वो मटेरियल बनाया था बहुत थिक नहीं था और उसके साथ जब मैंने ये बनाइए ये देखे चेक करें कि कितना पतला ये है इतना मतलब इससे क्या फ़ायदा होता है कि आपको बड़ा पतला सा जो है ना वो बनता है पैनकेक और बड़ा मज़े का भी बनता है इसको बड़े एहतियात के साथ साइडों से पहले जो है ना किनारे को हल्का हल्का सा आपने ऊपर करना होता है फिर आराम से पलट लो उसरा भी ख़राब नहीं हुआ थे और जब मेरे बेटे को दिए ना तो इतने खुश हुए थे कि मामा थैंक यू आपने आटे से बना दिया अब हमें मैदा तो मिला ही नहीं था अच्छा जी उसके बाद जी मैं क्या करती हूँ कि जैसे कोई दाल लेके आई जैसे कोई सब्जी बनाई है तो वो जरूर जो है ना वो चीजें मैं साइड पे रख देती तो हूँ अब ये मेरा ना आलू शोरबे का सालन पड़ा हुआ था आलू चिकन शोरबे का ना चिकन तो खत्म हो गया था लेकिन शोरबा बार बड़ा हुआ था तो मैंने सोचा कि क्यों ना दाल के अंदर इसको डाल के एक साइका भी चेंज हो जाएगा बच्चों तो को नया लगेगा कि अच्छा भी चिकन वाली दाल बना तो मैंने वो निकाल के तो मूँगी मसरों की दाल भी बता फिर जब इतनी हो जाती है ना कि एक दिन का खाना उससे बन सके तो फिर उसको आपको पता है दाल अभी बहुत

था। तो फिर आए को, तो वो आते न, दो किलो चिकन ले अचानक कोई घर में गेस्ट आ जाए ना हो तो मैंने इसके देखे दो किलो चिकन से मैंने इसके के हफ्ते का जो है न, वो मैंने, मील तैयार कर लिया था तो यूज़ करते हम लोग जब कोई गेस्ट आ जाए तो फिर जल्दी समझे से निकाल के हम यूज कर लेते हैं तो बोनलेस भी मैंने रख दिया था मैं बच्चे कहेंगे ना उनके लिए शुभारूंगी जब उसमें ना फिर मुझे कोई ना कोई चीज़ जाना है ना मुझे खानी मैं इसी तरह पैकेट्स में कर नहीं मेरे चार पैकेट बन गए थे और बोनलेस का अलहदा से माशाल्लाह बन गया था सही तो उसको मैंने रख दिया था और ये देखिए मलाई भी हमारा सिर्फ दो किलो दूध आता है और उस दो किलो दूध के माशाल्लाह में मलाई जो है ना वो रात को गर्म करके रख देती हूँ और सुबह इस तरह मलाई उतार लेती हूँ और मेरा देसी घी तैयार हो जाता है तो एक टाइम जो है ना बच्चे ज़ाहिर देसी घी की रोटी भी उनको मैं बना देती हूँ ता तीन टाइम तो ज़ाहिर नहीं खा सकते कितना ज़्यादा तो हमारा घी नहीं होता है लेकिन शुक्र अलहमदल कि इतना होता है कि जैसे स्वैयाँ बनानी हो कोई हम लोग स्वैया बनाते हैं ना दही वाली तो उसके साथ देसी घी बहुत अच्छा लगता है या एक टाइम जो ना बच्चों को देसी घी लगा कर तो मैं पराठे बना देती हूँ रोटियाँ बना देती हूँ फिर अचार के साथ अचार मैंने बना कर रखा हुआ फुल टाइम तो कभी ना भी कुछ हो ना तो ये भी बहुत बड़ी एक नियमत होती है कि आपके पास अगर सालन ही कुछ नहीं है तो मैं हल्का सा देसी घी लगाती हूँ उसको बच्चों का अचार रख के दे देती हूँ और शुक्र अलहमदिल्ला बहुत मज़े से खाया जाता है ज़रा फील भी नहीं होता कि कि सालन सालनी है तो इस तरह की चीज़ें जो है ना जो गरीब जैसे हम जैसे सफ़ेद बुश लोग होते हैं वो ज़रूर बना के रखते हैं क्योंकि उनको पता होता है कि यार कोई अचानक कोई ऐसा टाइम आ जाता है तक पीछा जो बंदा होता है कि ज़ाहिर सैलरी स्टार्ट में ख़त्म हो जाती है तो फिर आगे पूरा महीना मैनेज तो करना बहुत मुश्किल होता है तो फिर छोटी छोटी चीज़ें जो होती हैं जिससे सारा कुछ मैनेज करना पड़ता है तो जो मैंने में बना के रखे थे ना तो अचानक फिर रात को जो ना वो गेस्ट आ गए गे तो मैंने जल्दी जल्दी क्या किया कि मेरे पास सिर्फ दो आलू बड़े हुए थे और वो मैंने एक पैकेट छोटा सा निकाला और भून के ना मसाला बना कर उनका आगे रख दिया था तो देखे मेहमान का खाना होगा हमने तो दाल बनाई हुई थी तो चले जी अल्लाह हाफिज़